नमस्कार ओडिशासी मु पलिश्री शनिवार नेचुरल मेडिसिन चैनल को आपण मानक स्वागत। आज ठंडा सर्दी कारण काश कफ मुंड व्यथा गोईठी फाटिबा ओठ फाटिबा मुह फाटिया विषय मु आपण किसी समस्यार समाधान विषय जनइबी। बात पित्त कफ कारण आम शरीर में ठंडा सृष्टि होता है। ठंडा सर्दी को अनेक हेय ज्ञान करिथांती फल परवर्ती समय उपशम मिलवा कष्टकर हो पड़े। ठंडा सर्दी रोगी बेसी वर्षा दिने शीत दिने होता है। किछि व्यक्ति को वर्ष सारा यही रोग लगी रही है। साधारणतः ठंडा सर्दी हेले प्रथम अवस्था नाकरू पानी बाहरी थाए, छिंक हुए। घरे हेउ बा बाहर हेउ कई छिंकिले आखपाखे थिबा लोक भयभीत हो जाती, कारण कोरोनार भय न जाऊणु आउ एक नुआ भूताणु ओमिक्रॉन आसी पहुंची थिला। एही सबु रोग केवल ठंडा सर्दी अधिक मात्रा रे बढ़िले हुए। शिशु मानकु बेसी ठंडा होइथाय। शिशु मानकु ठंडा हेले काश कफ ज्वर झाड़ा आदि होइथाय। एही रोग को प्रथम अवस्था ठीक भाव में चिकित्सा न कले रोग पुराणा हेले रोगी बहुत समस्यार सम्मुखीन होइथांती। एथिप्रति तुरंत सचेतन हेबा आवश्यक। ठंडा सर्दी रोग को सामान्य भाविबा अनुचित। ठंडा सर्दी कारणरू पाद आंगुली मान हाथ आंगुली मान केम्पा मध्य हो जाए। काश कफ श्वास मुंड व्यथा निश्वास नबारे बाधा सृष्टि होता है। बेले बेले मुह मध्य फुली जाए। गोईठी फाटिबा मुह ओठ मध्य फाटी थाए। गंठी मान दरज होई बिंधी थाए। पाटी भितरे विभिन्न प्रकार रोग होता है। तली पाद पोड़ी थाए। दर्ज मध्य हुए। चलिबारे बहुत असुविधा होता है इत्यादि विभिन्न समस्यार सम्मुखीन होइथाउ। एही सबु समस्यार समाधान पई चलंतु जानिबा ठंडा सर्दी ठारू दूरिया पाई किछि सरल घरोई प्रतिकार विषय। प्रतिदिन सकाळे संध्यारे उषुम पानी पियंतु। नियमित भावरे 1 चामच तुलसी रस अर्ध चामच अदा रस सहित 1 चामच महू मिसाई दिन को 2 थर किछि दिन सेवन कले ठंडा जनित समस्या ठारू अति सहजरे दूरेई पारिबे। शिशुटीरे मध्य एही प्रकार प्रतिकार करि नियंतु। शिशुटी सर्वदा सुस्थ रहिब। पुदीना पत्र रस जदि 1 चामच लेखा प्रतिदिन सेवन करिवे ताहाले मध्य ठंडा सर्दी लाभ पाई परिबे। प्रतिदिन गाधोया पूर्वरु पादर बुढ़ा आंगुली रे सोरिष तेल लगेई गाधोया द्वारा ठंडा मध्य कमी जाई थाए। 1 कप उषुम पानी रे 1 चामच गुआ घी 1 चामच महू मिसेई सेवन कले ठंडा सर्दी अति सहजरे दूरेई पारिबे। एही प्रतिकार शिशुटी मध्य करई दिया जाई परिबो। शिशुटी मध्य पियाई देबे। एहा द्वारा कफ सहजरे तरली थाए, जहा द्वारा शरीर को आराम मिले। बेले बेले मुह ठंडा कारण फुली जाई थाए। आपण बहुत क्रीम लगे थांती, किंतु शीत दिने प्रतिदिन क्रीम बदल रे राति रे महू लगेई सोइले मुहरे कौनसी समस्या रहिबो नाही। मुहरे किछि दाग रहिबो नाही। सर्वदा मुह चिक्कण रहिबो। ठंडा कारण मुंड व्यथा हेउथिले पान पत्र रस मथारे लगाइले मात्र 10 मिनिट भितरे मुंड व्यथा दूर हेबो। ठंडा कारण ज्वर होइथिले तुलसी पत्र रस 1 चामच रे 1 चामच गुआ घी सहित अर्ध चामच गोलमरीच गुंड मिसाई दिन को 2 थर सेवन कले मात्र 3 दिन मध्य ज्वर भल हेबो। शीत दिने गोईठी फाटी थाए। तलीपाद बेले बेले पोड़ी थाए। ब्लड मध्य बाहरी थाए। दरज हुए चलिबारे असुविधा होइथाए। जदि 2 चामच सोरिष तेल रे अर्ध चामच हळदी गुंड को मिसाई उषुम करी राति रे लगेई सोइबे ताहाले गोईठी फाटिबा तुरंत दूर हेबो। ठंडा कारण काश लागि रहिले त्रिफला चूर्ण को 1 ग्लास पानी रे फुटाई सेथिरे 1 चामच महू मिसाई राति रे उषुम थिबा अवस्था रे सेवन कले काशर उपशम मिलिबा सह कफ सहजरे तरली थाए। एही सब घरोई प्राकृतिक प्रतिकार करंतु। ठंडा सर्दी दूरेया पाई एही प्राकृतिक मेडिसिन तैलर व्यवहार करंतु। एही प्राकृतिक मेडिसिन तैल 70टी प्राकृतिक जड़ीबूटी प्रस्तुत कराइछि। यह एक अद्भुत तैल। एही तैलर कौनसी साइड इफेक्ट नथिबारु एही तैल को ठंडा जनित समस्या ठारू दूरिया पाई व्यवहार करंतु। एही प्राकृतिक तैल को शिशुटीर शरीर रे मालिश करंतु। समस्त ठंडा ठारू दूरेई दियंतु। मुंड व्यथा हेउथिले मथारे एही तैल को लेप देले मात्र 5 मिनिट रे मुंड व्यथा भल हेबो। नाकरे 2 बुंदा लेखा एही तैल को पकाइले नाकरू पानी बाहरिबा दूर हेबा सह निश्वास नबारे असुविधा हेउथिले निश्वास ठीक भाबरे यातायात होई परिबो। कोरोना भय आउ रहिबो नाही। गोईठी फाटी थिले दरज थिले तलीपाद पोडुथिले फुली थिले एही प्राकृतिक तैल को मालिश कले पादर समस्त समस्या अति सहजरे दूरेई पारिबे। तेणु एही घरेई प्राकृतिक तैल को व्यवहार करंतु। समस्त ठंडा सर्दी जनित समस्या ठारू दूरेई शरीर को सुस्थ रखंतु। सर्वदा प्रकृति उपरे विश्वास करंतु।